وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کو سمجھنے کا ہمارا سلسلہ چل رہا ہے، اور اس سلسلے میں ایک تو ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں دیکھنے کی وہ کیسی ہوتی تھی، اور ان دعاؤں سے ہم یہ ڈرائیو کر رہے ہیں کہ دعائیں کیسی کرنی چاہیے، ہے نا؟ اس سلسلے کا مقصد تو یہ ہے کہ ایک تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون دعائیں ہم سیکھیں، اور دوسرا یہ کہ اس سے ہم استنباط کریں، استشهاد کریں، اس سے کشید کریں کہ بھائی دعاؤں میں، دعاؤں کے اصول کیا ہیں، دعاؤں کے آداب کیا ہیں، دعا مانگنے کا طریقہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز کیسے مانگنی چاہیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں ایک ادب ہم کو یہ بھی ملتا ہے کہ بندے کو جو وہ دنیا کی چیزیں مانگتا ہے وہ اسپیسیفک چیزیں نہیں مانگنی چاہیے، بلکہ ان کو اللہ تعالیٰ کے علم کے حوالے کر کے مانگنا چاہیے، اللہ کے علم کے ساتھ معلق کر کے مانگنا چاہیے. مطلب کیا اس کا؟ یعنی بھائی کچھ چیزیں تو وہ ہوتی ہیں جن میں خیر ہی خیر ہوتا ہے، اس میں شر ہونے کا کوئی امکان ہی نہیں ہے. جیسے ہدایت ہے، ہے نا؟ ہدایت اچھی چیز ہے نا، ہدایت کبھی بھی بری نہیں ہو سکتی. تو اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگنا ہے تب تو یہ نہیں کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر تجھے یہ لگتا ہے، تیرے یہ علم میں ہے کہ یہ ہدایت میرے لیے اچھی تو مجھے ہدایت دے، ایسے مانگیں گے دعا؟ نہیں. ہدایت تو اچھی چیز ہے، ہے نا؟ جو چیز خیر ہے، عبادت کی توفیق مانگنا ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ کے علم کی شرط نہیں لگائیں گے کہ اللہ تعالیٰ اگر تیرے علم میں ہے کہ عبادت فجر کی نماز پڑھنا میرے حق میں بہتر ہے تو مجھے فجر کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما. کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو صرف خیر ہی ہوتی ہیں، ان میں شر کا کوئی پہلو نہیں ہوتا، وہ اچھی اچھی ہوتی ہیں، وہ کبھی بھی انسان کے حق میں بری نہیں ہو سکتی. تو ان میں تو پھر بندے کو ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے مانگ لینا چاہیے، اللہ ہم کو ہدایت دے دے، اللہ ہم کو شکر کی توفیق عطا فرما، ہم کو ذکر کی توفیق عطا فرما، تیرا خوف ہمارے دلوں میں ڈال دے، اللہ تعالیٰ ہم کو متقی بنا دے، نماز کا پرہیزگار بنا دے، نفل عبادات کی پابندی کرنے والی بنا. ایسی بہت ساری دعائیں، وہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم آگے دیکھیں گے. پر دنیا کی جو چیزیں ہوتی ہیں ان میں بعض مرتبہ خیر بھی ہوتا ہے اور شر بھی ہوتا ہے، اور ہمارے علم میں نہیں ہوتا کہ ایک اسپیسیفک چیز جو ہم چاہ رہے ہیں یہ ہمارے لیے بہتر ہے یا نہیں ہے. تو اگر اللہ تعالیٰ سے ایسی چیزیں مانگیں جن میں خیر اور شر دونوں کے پہلو ہیں تو ان میں کیا کرنا چاہیے؟ ان اسپیسیفک چیزوں کو مانگنے کے بجائے اس کو اللہ کے علم کے حوالے کر دینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ مثلا کوئی کاروبار کی ڈیل ہونے والی ہے، آپ چاہتے ہیں کہ وہ ہو جائیں، ڈائریکٹ اللہ سے ہی مت بولی کہ یہ ڈیل ہو جائے، اللہ تعالیٰ بولیے اللہ تعالیٰ یہ ڈیل اگر میرے حق میں بہتر ہے تو یہ ڈیل میرے لیے آسان کر دے، مجھ کو اس میں برکت عطا فرما دے، اور اگر یہ میرے حق میں بہتر نہیں، کیونکہ میں تو نہیں جانتا نا، اللہ تو ہی جانتا ہے، میں تو نہیں جانتا، اور اگر یہ میرے حق میں بہتر نہیں ہے تو اس کو مجھ سے دور کر دے، ہاں مجھ کو اس سے دور کر دے، اور اس سے بہتر جو ڈیل ہو میرے لیے، جو کاروبار ہو میرے لیے، وہ میرے لیے میسر فرما دے. کہیں رشتہ ہے کوئی ذہن کے اندر اور انسان مانگتا ہے، آج کل نوجوان سب سے زیادہ رشتوں کے لیے دعا مانگتے ہیں، تو اسپیسیفک ایک رشتہ مانگنے کے لیے کہ فلاں لڑکی سے رشتہ ہو جائے یا فلاں لڑکے سے رشتہ ہو جائے، اسپیسیفک اور خاص ایک رشتہ مانگنے کے بجائے کیا کرنا چاہیے؟ یعنی بندے کو اپنے علم کے مطابق نہیں، اللہ تعالیٰ کے علم کے مطابق مانگنا چاہیے، کیونکہ ہماری سمجھ تو بہت کمزور ہے، ہمارا علم ناقص ہے، ہم نہیں جانتے، ہم جاہل ہیں، ہم کو نہیں پتا ہمارے لیے کیا اچھا ہے کیا برا ہے. تو بندے کو اپنے حساب سے نہیں، اللہ کے علم کے مطابق مانگنا چاہیے، ہاں کہ اگر اس رشتے میں میرے لیے خیر ہے تو اللہ تعالیٰ آسانی کر دے، اور اس کے بعد ملنے کے بعد اس میں برکت بھی عطا فرما، اور اگر خیر نہیں ہے تو مجھ کو اس سے دور کر دے، اس کو مجھ سے دور کر دے، مجھے اس سے بہتر کوئی چیز جو تیرے علم کے مطابق ہو وہ عطا فرما. تو دعا میں یہ ادب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو سکھایا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگو تو معلق کر کے مانگو. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں بہت پیاری دعا ہے دعا استخارہ، ہاں
इस्तिखारा की दुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी प्यारी दुआ है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युअल्लिमुना इस्तिखारा फिल उमूरी कुल्लिहा कसूरती मिनल कुरआन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको हर मामले में इस्तिखारा करना सिखाते थे, ऐसा सिखाते थे गोया कि कुरान सिखा रहे हो, कुरान की सूरत की तरह सिखाते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत है जो बहुत छूट गई है, अवलन तो माशरे में इस्तिखारा करने का रिवाज नहीं रह गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वह हर मामले में जो अहम होता था इस्तिखारा करते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक तो ये सुन्नत छूट गई है, दूसरा ये कि अगर ये सुन्नत कहीं बाकी भी है तो वो बिदई तरीक़ों से हो रही है, टीवी पे बैठ के इस्तिखारा, यानी प्रोग्राम चलते हैं मैंने देखा टीवी पे बैठ कर के लोग इस्तिखारा करवा रहे हैं किसी से। हाँ, हमारे बचपन में क्यू टीवी आता था चैनल एक पाकिस्तान से, वहाँ पता नहीं कैसे मौलाना साहब एक बैठे होते थे लाइव इस्तिखारा करके दे रहे होते थे। हालांकि इस्तिखारा का तरीका तो यह है कि जो बंदा साहिब अम्र है, जिसको फैसला लेना है, वो इस्तिखारा करे, वो दो रकात नमाज पढ़े और इस्तिखारे की दुआ करे। पर वो तो क्या हो रहे हैं, दूसरों से इस्तिखारा करा रहे हैं। इस्तिखारा किसको करना चाहिए, जिसको डिसीजन लेना है, फैसला जिसके हाथ में, इख्तियार जिसके हाथ में है ना। तो एक तो ये है कि वो बिदई तरीके इस्तिखारे के चल रहे हैं, फिर ये कि इस्तिखारे का मतलब भी लोगों को नहीं पता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं इस्तिखारा किया ख्वाब में कुछ आ नहीं रहा है, ये पता नहीं कहाँ से बात आ गई है कि इस्तिखारा करने के बाद ख्वाब आता है। इस्तिखारा में ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि अल्लाह इस्तिखारा करने के बाद आपको कोई साइन दिखेगी। इस्तिखारा अभी क्योंकि हम असल मसला ये कि हम इस्तिखारे की दुआ पढ़ लेते हैं पर उसका तर्जमा नहीं जानते। हाँ, तर्जमा नहीं जानने का नुकसान क्या होता है, अलग अलग गलत फहमियाँ इस्तिखारों के बारे में पाई जाती हैं। तो इस्तिखारा असल क्या है, इस्तिखारा का मतलब क्या होता है, आप में से किसी को बताएं इस्तिखारा का डेफिनेशन क्या होता है। हाँ हाँ हाँ, मशवरा नहीं, नहीं नहीं, मशवरे के लिए मशवरा ही लफ्ज आता है, मशवरा खुद अरबी लफ्ज है। इस्तिखारा का मतलब होता है खैर तलब करना। ये अरबी में जब भी अलिफ सीन ता आता है ना किसी भी फेल में, तो उसमें तलब करने के माना पाए जाते हैं। जैसे इस्तिगफार, अलिफ आया सीन आया ते आया ना, इस्तिगफार उसका मतलब क्या होता है, मगफिरत तलब करना। इस्तिस्का, सकी मतलब होता है पिलाना, इस्तिस्का पानी तलब करना। हाँ, तो अलिफ सीन ता, ये थोड़ा सा मैं मिसाल बता रहा हूँ जो लोग बहुत बुनियादी कवायद नहीं जानते हो। तो अलिफ सीन और ता वो जो इसके साथ फेल आता है ना बाब, इस्तिफाल के वजन पे जो आता है, उसमें किसी चीज़ को तलब करने के माने पाए जाते हैं, है ना। इस्तेआनत, आउन से इस्तेआनत, मदद तलब करना। हाँ, तो इस्तिखारा का मतलब होता है खैर तलब करना। इस्तिखारा का मतलब होता है खैर तलब करना। हजरत इमाम तैमिया ने एक बात कही है कि जो आदमी किसी मामले में इस्तिखारा, अल्लाह से इस्तिखारा और बंदों से मशवरा, मशवरा बंदों से होता है और अल्लाह से इस्तिखारा होता है, जो बंदे की आदत हो कि अल्लाह से इस्तिखारा करता है और बंदों से मशवरा करता है, वो किसी मसले में इंशाअल्लाह ताला नाकाम नहीं होगा। यानी खैर के दरवाजे खुलते हैं, एक तो इस्तिखारा करने से, दूसरा बंदों से मशवरा करने से। तो इस्तिखारा का असल मतलब होता है कि आप एक काम करने का इरादा रखते हैं, उस काम, वो काम अव्वलन तो ये कि या तो दो मुबाह काम है और आपको दोनों में फैसला करने में परेशानी हो रही है, ये काम भी मुबाह, ये काम भी मुबाह, दोनों जायज़ हैं। हाँ, दो जायज़ कामों में आपको परेशानी हो रही कि ये, यानी ये कारोबार करना है या ये करना है, इनसे डील करना है ये करना है, इनको घर बेचना है या इनको बेचना चाहिए, दोनों को बेचना जायज़ है। दो मुबाह कामों में अगर कन्फ्यूज़न हो गया तो आपको इस्तिखारा करना है। भाई एक काम मुस्तहब है और एक मुबाह है, तब इस्तिखारा नहीं करना है, मुस्तहब काम ही करना चाहिए, है ना। जिस काम का शरीयत में ही साबित हो जाए कि भाई ये काम करना मुस्तहब है और ये काम करना मुबाह है, तो फिर उसमें आपको इस्तिखारा नहीं करना है। तो शरीयत ने खुद बता दिया कि मुस्तहब काम करो। मसलन आपको ज़कात देनी है, एक आदमी है जो बहुत दीनदार है और वो भी मोहताज है, एक आदमी बेदीन है और वो भी मोहताज है, तो शरीयत क्या बोलती है, दीनदार आदमी को दो, मुत्तकी आदमी ज़्यादा मुस्तहिक है, अब इसमें इस्तिखारा नहीं करना है। या आपको सदका देना है, एक आपका रिश्तेदार है दूसरा गैर रिश्तेदार है, शरीयत कहती है रिश्तेदार को सदका देने का डबल सवाब है। तो मुस्तहब और मुबाह अगर काम है तब तो उसमें शरीयत ने खुद बता दी कि मुस्तहब काम करिए, पर दो काम है दोनों मुस्तहब हैं या दो काम है दोनों मुबाह हैं, दो रिश्ते आए हैं दोनों, एक रिश्ता दीनदार लड़के का है एक बेदीन लड़के का है, तो इस्तिखारा करेंगे, उसमें इस्तिखारे की ज़रूरत नहीं है। शरीयत कहती है दीनदार लड़के और लड़कों से अपनी लड़कियों की शादी कराएं। हाँ, पर दो लड़के हैं दोनों दीनदार हैं, अब किससे किया जाए, तो
तो उसमें इस्तखारा कर लिया जाए। इस्तखारा का मतलब होता है खैर तलब करना अल्लाह से। हाँ, अल्लाह से अल्लाह ताला कोई साइन नहीं दिखाता, इसलिए दुआ, जब आप दुआ का तर्जमा पढ़ेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा। अल्लाह ने, अल्लाह के रसूल ने फरमा, अल्लाह के रसूल जो सिखाते थे दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका बिइल्मिका, अल्लाह ताला मैं तेरे इल्म से खैर तलब करता हूँ क्योंकि मुझे नहीं पता है ना, तो अस्तखीरुका बिइल्मिका व अस्तकदीरुका बिकुदरती का, और तेरी कुदरत से ताकत तलब करता हूँ, तेरी ताकत से ताकत तलब करता हूँ। वही तलब के माना, हाँ, कि मैं कुछ कर नहीं सकता ना, मैं कुछ नहीं हूँ, मेरे अंदर कोई ताकत नहीं है, मैं तो एक जर्रा भी हिलाने की ताकत नहीं रखता अगर अल्लाह ताकत ना दे, है कि नहीं भाई। वो जो बोला अजीम कलमा है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, कुव्वत देने वाला कौन है? सिर्फ अल्लाह है। अल्लाह कुव्वत नहीं दे तो मैं तो कुछ नहीं कर सकता। तो अल्लाह, मैं जाहिल हूं तो इल्म वाला है, मैं तेरे इल्म से खैर तलब कर रहा हूं क्योंकि खैर क्या है ये तो ही जानता है, मैं तो नहीं जानता। और तेरी ताकत से, वास्तक दिलों का भी कुदरती, तेरी ताकत से ताकत तलब कर रहा हूं। फइन्नका तकदीरु वला अकदीरु, अल्लाह तेरे अंदर कुदरत है, मैं तो कुछ नहीं कर सकता, तू कर सकता है, तू कादिर है, तू कदीर है, तू पावरफुल है, तेरे बस में है चीजें, तेरा हुक्म चलता है। इन्नका तकदीरु, तू कुदरत रखता है, वला अकदीरु, मैं कुदरत नहीं रखता। वतअलमु वला अलमु, और अल्लाह ताला तू जानता है, मैं नहीं जानता। कल मैंने बताया था ना, अल्लाह से कुछ मांगना है तो अल्लाह की तारीफ भी करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मांग रहे हैं, मांगने की बात तारीफ भी कर रहे हैं, यानी कभी पहले तारीफ कर रहे हैं, कभी बाद में तारीफ कर रहे हैं। हाँ, व तअलमु, अल्लाह तू ही जानता है, वला अलमु, मैं नहीं जानता। हो सकता है कोई चीज़ मुझे जाहिर में बेहतर लग रही हो लेकिन वो मेरे लिए बेहतर ना हो, हो सकता है कोई चीज़ मुझे बेहतर ना लग रही हो वही मेरे लिए बेहतर हो। अल्लाह ने फरमाया, असा अंतो ही पुशई औ वह शर्रुल लकुम, मुमकिन है कोई चीज़ तुमको अच्छी लग रही हो तुम्हारे लिए बुरी हो। असा अंत तक रहो शई औ वह खैरुल लकुम, कोई चीज़ तुमको बुरी लग रही हो तुम्हारे लिए अच्छी हो। तो अल्लाह तू जानता है, मैं नहीं जानता। इन्नक अंतल, इन्नक अंत अल्लामुल गुयूब, बेशक अल्लाह ताला आप, अंत अल्लामुल गुयूब, बेशक अल्लाह ताला तो अल्लामुल गुयूब है, तू गैब का बहुत ज़्यादा जानने वाला है। आलिमुल गैब का मतलब होता है जानने वाला, अल्लाम मतलब बहुत ज़्यादा जानने वाला। अल्लाम के वजन पर जो अल्फाज आते हैं ना, गफ्फार बहुत ज़्यादा माफ़ करने वाला, हाँ, रज़ाक बहुत ज़्यादा रिस्क देने वाला, अल्लाम बहुत ज़्यादा जानने वाला। तो अल्लाह ताला तू अल्लामुल गुयूब है। हाँ, अल्लाहुम्मा इन कुंता तालम अन्न हादल अम्रा खैरुन ली फी दीनी व माशी व आकिबत अमरी, हाँ, फ़क़दिर होली व यस्सिर होली सुम्मा बारिक ली फी। अल्लाह ताला, अगर तेरे इल्म में ये बात है कि ये काम जो मैं करने जा रहा हूँ, ये कारोबार करने जा रहा हूँ, ये डील फाइनल करने जा रहा हूँ, ये स्कूल में दाखिला लेने के लिए जा रहा हूँ, इस कोर्स का इंतखाब करने जा रहा हूँ, ये सामान जो भी चीज़ हो, लिबाद उलमा ने कहा कि जब ये लफ्ज़ आए तो क्या करना चाहिए, अन्ना हाजल अमरा की जगह पे वो लफ्ज़ बोल देना चाहिए, अन्ना हाजल निकाह, अन्ना हाजल बया। या अगर आदमी नहीं बोल सकता है तो कम से कम दिल में इरादा कर ले कि अम्र जो बोल रहा है उससे क्या उसकी मुराद है। अल्लाह ताला, अगर तेरे इल्म में ये बात है कि ये काम जो मैं करने जा रहा हूँ खैरुन ली, ये मेरे लिए बेहतर है, फ़ी दीनी मेरे दीन के लिए बेहतर है, व माशी मेरी ज़िंदगी के लिए बेहतर है, व आकिबत अमरी और अंजाम कार के एतबार से बेहतर है। सबसे पहले तो दीन के लिए बेहतर होना चाहिए, फिर मेरी दुनिया के लिए बेहतर है और मेरे अंजाम कार के लिए इसका नतीजा और रिज़ल्ट मेरे हक में अच्छा आने वाला है। फ़क़दिर होली, तो इसको मेरे लिए मुकद्दर कर दे, व यस्सिर होली और मेरे लिए आसान कर दे, व बारिक लिफी और देने के बाद मुझे बरकत भी अता फरमा। सिर्फ चीज़ नहीं मांगना चाहिए, उसकी बरकत भी मांगनी चाहिए। इसलिए सुलेमान ने कहा कि दुआएँ एक होती हैं मुतलक और एक होती हैं मुकय्यद। मुतलक दुआ वही कि जो चीज़ें जिनमें खैर है सिर्फ उनको डायरेक्ट मांग लो, अल्लाह हिदायत दे दे, तकवा दे दे, और वो चीज़ें जिनमें खैर भी हो शर भी हो उनको मुकय्यद करके मांगना चाहिए। हाँ, जैसे इल्म है, इल्म में सिर्फ खैर होता है या इल्म बुरा भी हो सकता है? बुरा भी हो सकता है कि नहीं? इल्म नाफे और गैर नाफे दोनों होता है। तो अल्लाह के नबी ने इल्म के साथ एक शर्त और क्या लगाई, अल्लाह मैंनी असलुका इल्मन नाफिया, अल्लाह ताला मुझे नफ़ा बख्श इल्म अता फरमा। औलाद अच्छी भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है, माल अच्छा भी हो सकता है, बुरा भी हो सकता है। तो अल्लाह के नबी ने सिर्फ माल और औलाद की दुआ नहीं की,
जैसे हजरत अनस बहुत छोटे बच्चे थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उनकी वालदा लेके आई, फरमाया खादिमु का अनस, अल्लाह के नबी अनस आपका खादिम है। तो अल्लाह के नबी ने हजरत अनस के लिए दुआ की, अल्लाह मकसिर माँ लहू व वलदा, अल्लाह ताला अनस को कसरत से माल दे, कसरत से औलाद दे। पर भाई ये माल और औलाद बच्चे को इंसान के लिए नुकसानदा भी हो सकते हैं ना, तो आगे क्या फरमाया, व बारिक लहू फी मा आतैतहू, अल्लाह जो उसको दे उसमें बरकत भी अता फरमा। हाँ तो अल्लाह ताला ये चीज़ मेरे लिए आसान कर दे और क्या कर, मुझको इसमें बरकत अता फरमा दे। व इन कुंत तालम अन्न हादल अमरा शन्नुन ली फी दीनी व माशी व आकिबत अमरी, और अगर तेरे इल्म में ये बात हो कि ये जो चीज़ है, जो काम मैं करने जा रहा हूँ, जो चीज़ मैं खरीदने जा रहा हूँ, कहीं निकाह करने जा रहा हूँ, कोई डील करने जा रहा हूँ, अगर ये मेरे लिए बुरी है, मेरे दीन के लिए नुकसानदा है, मेरी दुनिया के लिए नुकसानदा है, या इसका अंजाम मेरे हक में बेहतर नहीं होने वाला है, फसरिफ़ अन्नी, तो अल्लाह इससे मुझको दूर कर दे। हाँ मुझसे इसको दूर कर दे, व सरीफ नी अन हूँ, और मुझको इससे दूर कर दे। वक़दिर लियल खैर हई सुकान अली, और इसके अलावा जहाँ भी मेरे लिए खैर हो वो मेरे लिए मुकद्दर फरमा दे। सुम्मा बारिक लिफी, और फिर उसमें मुझे बरकत अता फरमा। सुम्मा अर्जीनी भी, फिर मुझे उससे राजी कर ले, मुझको उस मैं उससे खुश हो जाऊँ। हाँ मेरे दिल इसमें लगा हुआ है, मेरा दिल इससे हटा करके वहाँ लगा दे जिसमें खैर हो मेरे लिए। अभी समझ में आया इस्तखारा की दुआ? तो इस्तखारा में तो असल दुआ है कि आप इसमें अल्लाह ताला से कह रहे हैं कि अल्लाह ये चीज़ मेरे लिए अच्छी है तो मेरे लिए आसान कर दे, बुरी है तो मेरे लिए इसको दूर कर दे। ये नीयत होनी चाहिए इस्तखारा करते हुए। हम वो तावीज़ों की तरह दुआ पढ़ लेते हैं, जैसे तावीज़ लटकाया हुआ बंदा होता है ना, उसको क्या लिखा कुछ नहीं पता, उसको कुछ नहीं पता, बस वो लटका लिया है दिमाग गले में। मैं अभी कलकत्ते में था, मैं तो एक साहब के यहाँ गया दावत खाने के लिए, तो वो अपने चचा के यहाँ लेकर के गए, तो मैं दरवाजे पे देखा एक वो तख्त लगा हुआ है, और अल्लाह का मतलब उसमें लिखा हुआ है हामान फिरौन कारून नमरूद, वो लिख के लगाया हुआ है। मैं उनको बोला भाई ये पढ़ तो लो कम से कम उस पर क्या लिखा हुआ है, नमरूद और हामान और फिरौन और कारून का नाम कौन लिख करके लगाता है अपने घरों के ऊपर। हाँ पर वो ताबीज़ बनाने वालों का जहन, उनको फ़र्क नहीं पड़ता क्या लिखा हुआ है, नंबर लगा दिया, कुछ भी लगा दिया, ले जा करके उसको लटका दिया। हाँ बहुत मशहूर एक देवबंदियों के मुनाजिर है ताहिर गयावी, नाम सुना है कभी आपने, ताहिर गयावी। एक मरतबा मेरा उनसे एक मुनाजरा हुआ एक जगह पर, तो उन्होंने ये मुनाजरा इस बात पर था, ऐसे ही जो तख्तियाँ लटकाई जाती हैं ना घरों में, बरकत की तख्तियाँ नाम पर लटका दी जाती हैं, उसमें नंबर लिखे हुए थे। एक साहब थे बड़े पैसे वाले थे, मौलाना ताहिर गयावी साहब आए थे उनके यहाँ पर चंदा करने के लिए, तो वो तख्ती पे नंबर लिखे हुए थे और उन्होंने लटकाया हुआ था, और उनके बेटे अहले हदीस हो गए थे, तो बेटे की तरफ से मैं गया था, अब्बा की तरफ से ताहिर गयावी साहब आए थे, उन्हीं के घर में मुनाजरा हो रहा था। तो ताहिर गयावी साहब ने मतलब पहले तो बहुत कुछ मौजू तब्दील करने की कोशिश की, तो मैंने कहा कि ये जो तख्ती है ना मुनाजरा इसी पर होगा कि ऐसी तख्ती घर में बरकत की नीयत से लटकाना जायज़ ही कि नहीं जायज़ है। तो उन्होंने दलील क्या दी मालूम है, उन्होंने दलील दी कि अच्छा मैं अगर आपको 420 बोलूं तो आपको तकलीफ होगी कि नहीं होगी। मैं बोला बिल्कुल होगी। तो कहा इसका मतलब नंबरों में भी तासीर होती है। कहा देखो नंबरों में तासीर होती है, नंबरों का असर होता है, ये इस बात की दलील है कि जब नंबरों में असर होता है तो उसको लिख करके लटकाया जा सकता है। तो मैंने कहा अच्छा बताइए, नींबू खाएंगे तो खट्टा लगेगा, नींबू का असर होता है, और मिर्ची खाएंगे तो तीखी लगेगी, मिर्ची का भी असर होता है। तो क्योंकि नींबू खाने में खट्टा होता है और मिर्ची खाने में तीखी होती है, तो क्या नींबू मिर्ची को लटकाया जा सकता है दरवाजे पर? अगर किसी चीज़ में असर होना इस बात की दलील है कि उसको लटका सकते हैं कहीं पे, तो फिर बोलिए कि ये नींबू मिर्ची लटकाना भी सही है क्योंकि इसमें भी असर होता है। हाँ तो कोई जवाब उनसे नहीं बन पड़ा, फिर उनके जो मुरीद थे उन्होंने शोर हंगामा मचाना शुरू कर दिया। तो ये हम दुआओं का ऐसा मामला नहीं होना चाहिए कि बस आप ठीक है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलेमात में असर होता है, लेकिन उसके साथ साथ बंदे को असर कब पैदा होगा, जब उस दुआ में इखलास होना, इखलास कब पैदा होगा, जब आपको दुआ के माना पता हो। आप अल्लाह से कुछ मांग रहे हैं, आपको खुद ही नहीं पता कि आप अल्लाह ताला से कुछ मांग रहे हैं, तो कैसे दुआ में इखलास आ जाएगा? हाँ खुशू कैसे आएगा दुआओं के अंदर? तो दुआएं जितनी भी अल्लाह के नबी पढ़ें, आज हमने इस्तखारा की दुआ पढ़ी है, इस्तखारा की दुआ याद कर ले, बेहतर है ये। कभी कभी मुमकिन है कि आपके पास मौजूद ना हो कोई बड़ा मरहला आ गया, और इस्तखारा करने की आदत डालें,
हाँ, और जब दुआ पढ़ें तो उसके मानी को समझ करके पढ़ें, याद कर लें तो बहुत अच्छा है, याद नहीं भी हो तो देख करके पढ़ें, तो कम से कम तर्जमा उसका जहन में रखें आप कि इस दुआ का माना ये है। अल्लाह ताला हम सबको अल्लाह के नबी की दुआएं सीखने की तौफीक अता फरमाएं। वाखिर दुआ अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मस्जिद इबादुर्रहमान के प्लेटफॉर्म से होने वाली दावत व तबलीग के मिशन को आगे बढ़ाने में हमारा भरपूर साथ दें। इल्म व अमल से नाता जोड़ने के लिए अहले इल्म से जुड़ें। मस्जिद इबादुर्रहमान के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करना हरगिज़ ना भूलें। फ़जज़ाकुमुल्लाहु खैरा।